एक रंगीन जंगल में गोलू नाम का एक छोटा मोटा हाथी रहता था। गोलू का एक मैं बर्ड हूँ। ट्वीट ट्वीट उड़ान भरने के लिए तैयार। और फिर जंगल के राजा ने लगाई एक जोरदार छलांग। बोइंग की आवाज के रोने की बजाय गोलू हाथी भी हंसा। उसे एहसास हुआ कि वो उड़ नहीं सकता, लेकिन वो